Do you feel the vibes? दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल पेट वर्ल्ड में स्वागत है। मैं देव वाधवा। आज आपके लिए मैं पक्के बच्चे लाया हूँ। हमारे पास 3 पप्स हैं। एक हमारे पास फोन कलर की फीमेल, आप देख सकते हैं कैसी है ये। आज हमारे पास 22 डेज के हो चुके हैं। हमारे पास और भी पप्स है। ये हमारे पास 2 ब्लैक कलर के मेल फीमेल पप हैं, आप देख सकते हैं। ये ब्रीड बहुत ही कूल एंड काम होती है। ये बिल्कुल एग्रेसिव नहीं होती। ये उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छी है जो छोटा घर में है और वो ब्रीड रखना चाहते हैं। ये बच्चों के साथ बिल्कुल भी एग्रेसिव नहीं होती, बहुत प्यारी ब्रीड होती है। और आप इस ब्रीड को जानते होंगे वोडाफोन के नाम से, क्योंकि वोडाफोन के एड में बहुत ज़्यादा दिखाई जाती है। अभी पप 22 डेज के हो चुके हैं। इनकी बुकिंग चालू है। हमारे पास 3 पप्स है, जिसमें 1 मेल 2 फीमेल है। जैसा आपने देखा, हम ये कहना चाहेंगे कि आप हमसे कांटेक्ट करें अगर आप लेना चाहते हैं, और हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और बस मैं यही कहना चाहूँगा, आप हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। और हम आपको अपने पप्स के एक बार खेलते हुए वीडियो दिखाना चाहते हैं, एक्टिव है नहीं है। आप खुद देख सकते हैं कितने एक्टिव हैं अपनी एज के हिसाब से। और आप हमारी और वीडियो देख सकते हैं, जिनका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाके जरूर देखें हमारी वीडियो। थैंक यू गाइस।